गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, इन दिस लेक्चर वी आर स्टार्टिंग अ न्यू चैप्टर ऑफ इकोनॉमिक्स, चैप्टर नंबर 8, कंसेप्ट ऑफ कॉस्ट। व्हाट इज कॉस्ट? फॉर प्रोड्यूसिंग सम गुड्स वी नीड समथिंग एज अ रॉ मटेरियल और लेबर। द कॉस्ट और एक्सपेंसेस इनकर्ड ऑन दैट लेबर और रॉ मटेरियल, दैट इज कॉस्ट। इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमिक्स, व्हाट इज कॉस्ट? आउटपुट नीड इनपुट। फॉर सम आउटपुट वी नीड सम input, so expenses incurred on that input, that is cost. Now there are two types of input, factor input and non-factor input. What is factor input? Factor input examples: land, labor or entrepreneur. Expenses incurred on land, labor, entrepreneur, that is factor input. And non-factor input, expenses incurred on raw material, that is non-factor input. So, in short, cost refers to the expenditure incurred on the factor input as well as non-factor input, that is cost. Now, explicit cost and implicit cost. The most important topic of this chapter is explicit cost and implicit cost. There are two types of cost. First is explicit cost. What is explicit cost? Explicit cost refers to the cost incurred by the producer on the purchasing of input from the market. Those input which the producer have to purchase from the market, and that cost the producer have to pay outsider or the market, that cost is explicit cost. Now implicit cost. Implicit cost is that cost that the producer does not have to pay to outsider or to the market, that is self-own input. Means those cost which producer have to tolerate to his self, जो उसके खुद की cost होती है. For example, his own land, that is implicit cost. Sometimes हम देखते हैं कि एक producer है, कुछ raw material बाहर से purchase करता है, labor बाहर से outside से market से लाता है, लेकिन वो खुद की land use करता है अपने production को करने के लिए, ताकि वो कुछ cost से बच सके. That is जो उसने खुद की लैंड यूज की, दैट इज इम्प्लिसिट कॉस्ट. और जो लेबर और बाहर रॉ मटेरियल के पे करेगा आउटसाइडर्स को, मार्केट को, दैट इज एक्सप्लिसिट कॉस्ट. एंड कॉस्ट इज ऑल्सो कॉल्ड अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. कॉस्ट इज इक्वल टू द एक्सप्लिसिट कॉस्ट प्लस इम्प्लिसिट कॉस्ट. नाउ डिफरेंस बिटवीन एक्सप्लिसिट कॉस्ट एंड इम्प्लिसिट कॉस्ट. फर्स्ट ऑफ ऑल, एक्सप्लिसिट कॉस्ट इज द कॉस्ट purchasing input from the market, and implicit cost is the opportunity cost that for using self-owned resources or self-owned input. For example, land. Now explicit cost have to pay in terms of cash to the outsider or to the market. For example, wages to permanent labor or electricity bill, etc. Implicit cost does not need to pay in terms of cash because it is self-owned resources cost. For example, estimated rent or entrepreneur own building, etc. या फिर हम ये भी कह सकते हैं implicit cost producer खुद की cost को profit के रूप में, profit की तरह use करता है. अब एक little छोटा सा topic है जिसके बारे में पता होना चाहिए, सेलिंग कॉस्ट एंड प्रोडक्शन कॉस्ट. व्हाट इज सेलिंग कॉस्ट एंड प्रोडक्शन कॉस्ट? सेलिंग कॉस्ट रेफर्स टू दैट कॉस्ट और दैट एक्सपेंडिचर दैट इज इनकर्ड बाय द प्रोड्यूसर फॉर सेलिंग हिज प्रोडक्ट. जो प्रोडक्ट को सेल करने के लिए कॉस्ट लगाई जाती है, फॉर एग्जाम्पल एडवर्टीजमेंट कॉस्ट, पब्लिसिटी कॉस्ट, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कॉस्ट रेफर्स टू दी वो सेलिंग कॉस्ट रेफर्स टू द कॉस्ट और एक्सपेंडिचर इनकर्ड बाय द प्रोड्यूसर ऑन द प्रमोशन ऑफ द sale of the commodity. Next, production cost. Production cost refers to the that cost that is incurred by the producer on the production of the commodity. Jo production ke liye lagai jati hai, for example, explicit and implicit cost, that is production cost. Next topic is short run cost. Short run means a short period of time. For example, last chapter mein humne short run production function kiya tha. तो शॉर्ट रन इज अ लिमिटेड टाइम और शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम. सेम हियर, शॉर्ट रन कॉस्ट. शॉर्ट रन इज अ पीरियड ऑफ टाइम
इन विच देर आर सम फिक्स फैक्टर एंड सम वेरिएबल फैक्टर्स. जो दो फैक्टर टू टाइप्स के फैक्टर्स यूज किए जाते हैं, फिक्स फैक्टर्स एंड वेरिएबल फैक्टर. फिक्स फैक्टर एग्जाम्पल लैंड एंड प्लांट, वेरिएबल फैक्टर्स टेम्परेरी लेबर और रॉ मटेरियल. लेबर हमारे टू टाइप्स की हो सकती है, एक तो है परमानेंट लेबर. परमानेंट लेबर चाहे प्रोडक्शन हो या ना हो हमें उनको पे करना पड़ेगा. परमानेंट लेबर है तो वो कहाँ यूज होगा, फिक्स फैक्टर में. टेम्परेरी लेबर है फॉर एग्जाम्पल जितने यूनिट प्रोड्यूस कर रही है उनके उनके टारगेट के अकॉर्डिंग उनको पे करना, दैट इज वेरिएबल कॉस्ट. की प्रोडक्शन होगा तो उनको पे किया जाएगा, दैट इज टेम्परेरी लेबर, तो दैट इज वेरिएबल कॉस्ट. तो शॉर्ट रन कॉस्ट इज दैट कॉस्ट विच इज पेड बाय द प्रोड्यूसर ऑन फिक्स फैक्टर एज वेल एज वेरिएबल फैक्टर, दैट इज शॉर्ट रन कॉस्ट. सो टोटल कॉस्ट इज इक्वल टू टोटल फिक्स्ड कॉस्ट प्लस टोटल वेरिएबल कॉस्ट. टोटल कॉस्ट इज इक्वल टू टोटल फिक्स्ड कॉस्ट एंड टोटल वेरिएबल कॉस्ट. सो व्हाट इज फिक्स्ड कॉस्ट और टोटल फिक्स्ड कॉस्ट. फिक्स्ड कॉस्ट इज दैट कॉस्ट विच इज इनकर्ड बाय द प्रोड्यूसर ऑन यूजिंग फिक्स्ड फैक्टर. फिक्स्ड फैक्टर एग्जांपल्स लैंड, बिल्डिंग, प्लांट्स एटसेट्रा. चाहे प्रोडक्शन हो या ना हो, वेदर देयर इज अ प्रोडक्शन इन अ ईयर और नॉट, द प्रोड्यूसर हैव टू पे दैट फिक्स्ड कॉस्ट. दिस कॉस्ट इज ऑल्सो कॉल्ड सप्लीमेंट्री कॉस्ट, ओवरहेड कॉस्ट और इनडायरेक्ट कॉस्ट. दिस कॉस्ट डज नॉट चेंज इन द चेंज इन द आउटपुट. कि आउटपुट में चेंज हो या ना हो, आउटपुट चाहे जीरो हो, आउटपुट चाहे 100 यूनिट का हो, चाहे 200 यूनिट का हो, फिक्स्ड कॉस्ट ऑलवेज रिमेन कॉन्स्टेंट और ऑलवेज रिमेन सेम. कॉम्पोनेंट ऑफ फिक्स कॉस्ट. फिक्स कॉस्ट किस तरह की हो सकती है, फर्स्ट एक्सपेंडिचर ऑन लैंड एंड प्लांट, प्लांट पे, मशीनरी पे, लैंड बिल्डिंग पे, लाइसेंस फीस, वेजेस एंड सैलरीज ऑफ परमानेंट स्टाफ. जो परमानेंट स्टाफ है उनको तो पे करना पड़ेगा, चाहे प्रोडक्शन हो या वन मंथ हो, चाहे फुल ईयर हो, चाहे 10 ईयर हो, जितना भी हो, चाहे प्रोडक्शन हो या ना हो, हमारा टारगेट कंप्लीट हो या ना हो, तो उनको पे करना पड़ेगा, दैट इज फिक्स कॉस्ट. Here you can see the table and diagram of fixed cost. When unit of output, जब unit of output चाहे zero producer है तब भी fixed cost हमारी 50,000 है. One unit था तब भी 50,000 cost थी. Two unit था तब भी 50,000 थी. 10 unit producer है तब भी 50,000 है. 15 पर भी 50,000 है. तो हमें output की कोई problem नहीं है कि चाहे zero unit produce हो या 15 unit produce हो, हमारी फिक्स कॉस्ट क्या रहेगी, कॉन्स्टेंट रहेगी. मीन्स आउटपुट और यूनिट विल बी शोन एक्स एक्सिस एंड फिक्स कॉस्ट विल बी शोन वाई एक्सिस. सो वेयर देयर इज अ जीरो यूनिट और देयर इज अ 20 और मोर यूनिट ऑफ प्रोडक्शन, द फिक्स कॉस्ट विल ऑलवेज रिमेन कॉन्स्टेंट. 50 पर थी, जीरो था तब भी 50,000 थी कॉस्ट. 20 और मोर यूनिट थे तब भी कॉस्ट क्या थी, 50,000. तो फिक्स कॉस्ट क्या रहेगी, कॉन्स्टेंट और सेम. सेकंड इज वेरिएबल कॉस्ट. हमने रीड किया था कि टोटल कॉस्ट इज इक्वल टू फिक्स कॉस्ट प्लस वेरिएबल कॉस्ट. फिक्स कॉस्ट के बारे में हम पढ़ चुके हैं. देन व्हाट इज वेरिएबल कॉस्ट. वेरिएबल कॉस्ट आर दोस कॉस्ट विच इज रिलेटेड टू द यूज ऑफ वेरिएबल फैक्टर. मीन्स जितना वेरिएबल फैक्टर, जितना रॉ मटेरियल हमारे प्रोडक्शन में यूज होगा, उसकी सिर्फ उतने ही कॉस्ट हमारी क्या होगी, वेरिएबल कॉस्ट. इफ देयर इज अ प्रोडक्शन और देयर इज अ यूज ऑफ रॉ मटेरियल और टेम्परेरी लेबर, देन देयर विल बी चार्जेस ऑफ वेरिएबल कॉस्ट. इफ देयर इज नो यूजेस ऑफ रॉ मटेरियल, इफ देयर इज नो प्रोडक्शन, देन देयर विल बी नो वेरिएबल कॉस्ट. और वेरिएबल कॉस्ट इज जीरो व्हेन द देयर इज जीरो आउटपुट. If the output is decreased, then variable cost will also be go decreasing. It is also called as prime cost or direct cost. Now components of variable cost. Variable cost किस टाइप की हो सकती है? For example, cost of raw material, wages of casual labor. कि उनको target के according कि अगर production कर रहे हैं फिर तो उनको pay करना, otherwise उनको pay नहीं करेंगे. Expenses on electricity. इलेक्ट्रिसिटी मीन्स अगर प्लांट चल रहा है, प्लांट मशीनरी अगर यूज हो रही है प्रोडक्शन में, तभी उसका बिल आएगा, अदरवाइज तो नहीं आएगा. वियर एंड टीयर एक्सपेंसेस. वियर एंड टीयर मीन्स अगर प्लांट एंड मशीनरी यूज हो रही है तभी उनमें कोई
खराबी होगी, कोई प्रॉब्लम होगी, अदरवाइज तो नहीं होगी. दैट इज द कंपोनेंट्स ऑफ वेरिएबल कॉस्ट. इसकी टेबल रीड करते हैं, हम अंडरस्टैंड करते हैं. व्हेन देयर इज जीरो आउटपुट देन वेरिएबल कॉस्ट इज ऑल्सो जीरो बिकॉज देयर इज नो यूजेज ऑफ रॉ मटीरियल. व्हेन वन आउटपुट ऑफ वन व्हेन वन यूनिट इज प्रोड्यूस देन 10 रुपी वेरिएबल कॉस्ट 2 per 18. जैसे जैसे प्रोडक्शन इंक्रीज होता जाता है, वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है हमारी, इंक्रीज तो होती है पर एक डिमिनिश्ड रेट से इंक्रीज होती है. वो कहते हैं ना, हम जितना ज़्यादा हम बनाते हैं हमें एक्सपेंसेस उतना ही कम पड़ता है. तो सेम प्रोडक्शन में जैसे जैसे आउटपुट इंक्रीज होते जाएंगे हमारी वेरिएबल कॉस्ट क्या होती जाएगी, इंक्रीज तो होगी पर एक डिमिनिश्ड रेट से. वैसे तो यहाँ पर क्या होना चाहिए था, यहाँ 10 है तो 2 यूनिट के अकॉर्डिंग यहाँ पे 20 होना चाहिए था, 3 यूनिट के अकॉर्डिंग यहाँ पे 30 होना चाहिए था. लेकिन हमारी वेरिएबल कॉस्ट तो इंक्रीज होगी पर किस रेट से होगी, डिमिनिश्ड रेट से. एक बार इंक्रीज होगी फिर हो सकता है कॉन्स्टेंट भी हो जाए. सो टेबल ऑफ टेबल दैट इज द टेबल. नाउ वी सी द डायग्राम्स ऑफ वेरिएबल कॉस्ट. ऑन एक्स एक्सिस देयर विल बी इनपुट और यूनिट ऑफ प्रोडक्शन. On y-axis, total variable cost. When output is zero, the cost is also zero. When output is increasing, the cost is increasing. At 2, at this is 18, 3 per kitni hai? 24. Similar, in future it may be constant, then it is also go increasing. That is variable cost. Now difference between fixed cost and variable cost. First, fixed costs are always incurred on the fixed factor. Fixed cost fixed factor पर incurred होती है और variable cost किन पर incurred होती है, variable factors पर. Fixed cost does not change with the increase or decrease in production. कि production हमारा कितना भी हो हमारी fixed cost always constant रहेगी और same रहेगी. But variable cost increase with the increase in production or decrease with the decrease in production. Then वेरिएबल कॉस्ट रिमेन कॉन्स्टेंट वेन देयर इज जीरो लेवल ऑफ आउटपुट. की आउटपुट चाहे जीरो हो फिक्स कॉस्ट तब भी उतनी ही रहेगी. बट वेरिएबल कॉस्ट विल बी जीरो वेन देयर इज जीरो लेवल ऑफ आउटपुट. की आउटपुट जब जीरो होगा तो वेरिएबल कॉस्ट भी जीरो रहेगी. देन फिक्स कॉस्ट आर इनकर्ड इवन बिफोर आउटपुट एक्चुअली स्टार्ट. की अभी आउटपुट स्टार्ट भी नहीं होता है, हमारा प्रोडक्शन स्टार्ट भी नहीं होता है और उससे पहले ही हम फिक्स कॉस्ट पे करना स्टार्ट कर देते हैं. फॉर एग्जांपल अभी हमने प्रोडक्शन स्टार्ट नहीं किया है तो लैंड हम पहले ही रेंट पर ले लेंगे. हमने लैंड पहले ही रेंट पर ले लिया है तो लैंड का रेंट पे करना पड़ेगा हमें. दैट इज फिक्स्ड कॉस्ट. वेरिएबल कॉस्ट आर इनकर्ड ओनली व्हेन द आउटपुट एक्चुअली स्टार्ट. कि जब आउटपुट और प्रोडक्शन स्टार्ट होगा ओनली तभी ही हमारी वेरिएबल कॉस्ट इनकर्ड होगी. अदरवाइज वेरिएबल कॉस्ट विल बी रिमेन एट जीरो. दिस इज द टॉपिक ऑफ टोटल कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट एंड फिक्स कॉस्ट इन शॉर्ट रन कॉस्ट. थैंक यू.